हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक क्रिएटिव का होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये होम थिएटर है क्रिएटिव का। और क्रिएटिव का मॉडल नंबर है क्रिएटिव इंस्पायर TS6300। और दोस्तों क्रिएटिव के ज्यादातर जो होम थिएटर होते हैं उसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इस तरह का कंट्रोलर होता है बंद करने के लिए, चालू करने के लिए, वॉल्यूम बढ़ाने के लिए। इस तरह का जैसे यहाँ देख रहे हैं, ये देखिए ये बंद चालू का। और एक यहाँ पे इंडिकेटर होता है, मतलब एक तरह से रिमोट कंट्रोल होता है। अगर ये रिमोट कंट्रोल ना हो तो दोस्तों क्या होता है, इस तरह के स्पीकर के अंदर दिया होता है, मतलब जो क्रिएटिव के स्पीकर होते हैं उसके साइड में स्पीकर में दिया होता है। तो दोस्तों इसके बिना आप इसे कैसे चला सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, देखना काफी कुछ ज्यादा सीखने को आपको मिलेगा। क्योंकि अगर आप ये कंप्यूटर रिपेयर करते हैं ना, तो आपके पास ये चीजें जो मैं आप बताऊंगा, ये चीजें ध्यान रहनी चाहिए, तो आप इस तरह कंप्यूटर रिपेयर कर पाओगे। क्योंकि ये ज्यादातर मोस्टली बाहर का ब्रांड होता है, लेकिन हमारे इंडिया में काफी अच्छा चल रहा है ये। तो चलिए सबसे पहले देखिए, इसके अंदर जो दोस्तों आईसी लगी हुई है, इसके अंदर 4860 BT 4860 आईसी लगी होती है। शायद आपको नहीं दिखाई दे रही, ये जो BT 4860 जो आईसी होती है, ये 4 चैनल की एक आईसी होती है। और यहाँ पे ये जो है 5.0 सेट है, देख सकते हैं यहाँ पे 1 2 3 4 और एक स्पीकर लगा हुआ है। 5 स्पीकर हैं और एक सबवूफर है इसके अंदर। तो इसमें दोस्तों क्या होता है, अगर इसका ये रिमोट कंट्रोल खो जाता है तो दोस्तों, या काट देता है चुम्मा, कोई तार काट देता है एक दो, तो दोस्तों ये सेट नहीं चल पाता है। आज मैं ये चीज बताऊंगा, इस बिना रिमोट कंट्रोल के, चाहे इसका आप वायर कट करके फेंक दो, आप कैसे चला पाओगे, कैसे चेक करोगे, कैसे ठीक करोगे। क्योंकि इसके बिना दोस्तों इसकी ऑडियो वॉडियो सारी चीज खराब हो जाती है, और इसके बिना ये एक तरह से सही तरीके से नहीं चल पाता है। तो मैं आपको सही तरीका बताऊंगा इसके बिना कैसे आप चला सकते हैं। तो चलिए आप आ जाइए। सबसे पहले ये हमारा यहाँ पे समझ लीजिए, इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे 5 तार हैं, देखिए 5 तार हैं यहाँ पे, देखिए 5 तार हैं यहाँ पे। यहाँ येलो देख सकते हैं, ब्लू है, फिर व्हाइट है और फिर रेड है, और एक यहाँ पे ये वाला पॉइंट ब्लैक है, एक ग्राउंड पॉइंट है। तो यहाँ होता क्या है, मैं थोड़ा इसका मैकेनिज्म आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ मैकेनिज्म आप समझिएगा। देखिए जैसे यहाँ से इसे ऑफ करते हैं, ये पिन कट जाती है, मतलब ये पिन और ये पिन। यहाँ पे लिखा हुआ है ग्राउंड ऑन ऑफ के लिए, और यहाँ पे ग्राउंड, ये ग्राउंड है, ये ऑन ऑफ है। और ये है यहाँ पे वॉल्यूम वॉल्यूम का, और ये HF और LED वॉल्यूम, मतलब सब कुछ दे रखा है इसके अंदर। यानी कि बीच की जो 3 तार है वो वॉल्यूम की है, और जो साइड की येलो वाली और ब्लैक वाली है, ये हमारे दोस्तों स्टैंड बाय से रिलीज करने के लिए है। अब चलिए मैं दोस्तों एक बार आपको इसे लगा करके चला के दिखाता हूँ, फिर इसके बिना चला के दिखाऊंगा। तो यहाँ से हमने दोस्तों क्या करा, ये एक इसकी लीड ले ली। चलिए हम फोन को लीड हटा लेते हैं। ये हमने इसकी एक लीड ले ली है, सेट ऑन है यहाँ पे। अभी देखेंगे कोई एक सॉन्ग प्ले करेंगे एनसीएस, लीड लगाई हमने, और देखिए गाना बजा दिया, मतलब सॉन्ग बजा दिया। अब यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाते हैं, देखिए ऑन करके, ये देखिए, ये देखिए थोड़ी सी वॉल्यूम बढ़ाते हैं, ये देखिए। और यहाँ से वॉल्यूम जीरो कर देते हैं, देखिए जीरो कर दी, और यहाँ से ऑफ कर दिया सेट को। लेकिन लाइट यहाँ पे रहेगी, ये पावर LED है। और यहाँ से देखिए फिर से बढ़ा रहे हैं, ये देखिए, ठीक है ना, ये परफेक्ट काम कर रहा है। अगर दोस्तों ये आपका खो जाए या कट जाए, तो मैं आपको वो तरीका बताता हूँ। एक तरीका ये है दोस्तों, ये या तो इस लीड को बिल्कुल काट दो, बिल्कुल जड़ से काट लो, और इसके तार आपस में कोई सा शॉर्ट ना हो, ग्राउंड के साथ कोई सा मतलब आपस में शॉर्ट ना हो। जैसे आप चलिए बिल्कुल लाइव निकालता हूँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ आवाज बढ़ रही है, यहाँ से मैं बंद करता हूँ इसको, ये बंद कर दिया। अब यहीं के इस कनेक्टर निकाल दो, थोड़ी देर में ऑडियो सेंस करेगा और तुरंत चल जाएगा। देखिए, ये देखिए अभी वहां पे गाना बंद हो चुका है, ये देखिए गाना खत्म हो गया था। ये मैं इसमें लगाता हूँ तो इसको सेंस कर लेगा ये देखो, ठीक है, अब इसको सेंस कर रहा है ये देखो, ठीक है। अब मैं इसको निकाल देता हूँ, तो देखिए दोस्तों क्या हो गया, 70% पे परमानेंट रुक जाएगा, मतलब 70% वॉल्यूम पे परमानेंट रुक जाता है। इसके बिना ये हकीकत है दोस्तों। देखिए, ये देखिए, ये हटा दिया, ये देखिए, थोड़ा सा सॉन्ग को काटता हूँ, ये देखिए, ये देख सकते हैं, बिना ये रिमोट के चल रहा है। आप देख सकते हैं, बिल्कुल लाइव वीडियो आपके सामने है, कुछ ही फेक वेक नहीं है। इधर दिखाइए सर, ये देखिए बिल्कुल लाइव है। अब मैं यही कंट्रोल लगाता हूँ, एक मिनट, ये देखिए जैसे ही कंट्रोलर लगाया तो आईसी ने सेंस कर लिया, उसे हटाते ही तुरंत वॉल्यूम बढ़ जाएगी 70%। ये देखिए, ये देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप
ये देखिए, इस तरह से बिना कंट्रोलर के चला सकते हो। गलती क्या होती है, एक दो तार कट जाता है, बाकी कनेक्ट रह जाते हैं, तो वहां पे सेंस कर लेते हैं कि इस बोर्ड के अंदर प्रॉब्लम है। अगर इस बिना बोर्ड के चलाना तो आपको सारे तार काटने पड़ेंगे किसी वजह से। दोस्तों आपका इसे काटने के बाद भी, ऐसे हटाने के बाद भी नहीं चल रहा, तो भी रिमोट की जरूरत पड़ती है। आपको करना क्या है, यहाँ पे ये जो आप दोस्तों ले सकते हैं, ये वाला साइड, ये येलो साइड और ये ब्लैक वाला, यहाँ पे 1K की रेजिस्टेंस लगा देना, इनसे रिलेटेड परमानेंट चल जाएगा। नहीं चल रहा तो हमारी ओल्ड वीडियो जाके देख सकते, 2 से 3 साल पहले भी हमने इस पे वीडियो बनाई थी इसी टॉपिक पे। इससे कुछ अलग होम थिएटर था जो शिकायत करते हैं, लेकिन हमने बना रखी है। तो मेरे भाइयों, जिसका ये रिमोट खो गया या चिप खो गया, उसके लिए ये वीडियो काफी वरदान है, जिसने चूहे ने काट दिया है। तो ये बिल्कुल वायर अच्छे से काटने, 5 तार को एक तरफ करना, और आपका होम थिएटर जो है परमानेंट चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सारे स्पीकर चलेंगे, सब कुछ चलेगा। तो आई होप आपको दोस्तों वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना, और जो चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कर देना। कुछ नया सीखने को मिला, प्लीज एक लाइक जरूर करना। थैंक यू।